और ये देखो, अरे ये रेत पे फंसा हुआ है, इसकी हेल्प करनी पड़ेगी। चलो अपना जेसीबी लेकर आते हैं। चलो, वाह, ये देखो ट्रेन अभी भी चल रही है। वाह, ओए ये देखो जेसीबी आ गया और साथ में डंपर ट्रक। चलो चलो चलो, बूम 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 बूम, इनको यहाँ से लेकर चलते हैं। और अपना फ्रॉग, ओए वो देखो हम पहुंच गए। वाह, वेरी नाइस। तो चलो जेसीबी को लेकर आगे चलते हैं, लेकिन ट्रेन को पहले गुजर लेने देना चाहिए। अरे ये क्या, हमें तो यहाँ पर कुछ मिला है। वाह, ये क्या है दोस्तों? चलो, ओए ओए, अरे इसकी टांगे देखो, ये कोई एनिमल है। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो और खुदाई करते हैं। अरे वाह दोस्तों, यहाँ पर देखो, ये तो एलिफेंट है। वेरी नाइस, क्या बात है। चलो चलो, इसको यहाँ पर रखा। ये देखो यहाँ पर कुछ और भी है। ये क्या है? अरे ये तो चीता है। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, इसको भी उनके साथ खड़ा कर देते हैं और चलो और खुदाई करते हैं। ये देखो, वाह, ये क्या? अरे ये तो जैगवार है। चलो चलो चलो, इसको भी भगाकर यहाँ पर। और चलो, वो देखो फ्रॉग तो अभी भी वहाँ पर है और फ्रॉग को यहाँ से निकालते हैं। चलो दोस्तों, चलो चलो चलो, इसको यहाँ से निकालना पड़ेगा। वाह, चलो जोर लगाओ, जोर लगाओ। वाह, ये देखो निकल आया। वेरी नाइस, क्या बात है। चलो चलो, ये देखो कितना बढ़िया फ्रॉग है। चलो इसको भी अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर रखते हैं। और चलो, ये एनिमल है और ये डंपर है। चलो इनको इसके अंदर रखते हैं और इनको यहाँ से लेकर चलते हैं। चलो ये देखो, जैगवार यहाँ पर आएगा, कर देते हैं। चलो यहाँ पर आ जाओ, कोई बात नहीं। और ये देखो ज़ेब्रा, इसको भी यहाँ पर ऊपर खड़ा कर देते हैं। ये देखो हम जा रहे हैं। वाह, बूम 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 बूम, वेरी नाइस। ओए ओए ओए, नो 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 नो, अरे इनको क्या हो गया? अरे ये तो मुश्किल में है। अरे अरे, इनकी हेल्प करनी पड़ेगी। ये देखो रोबोट, लगता है इसने इनको कैद किया हुआ है। तो चलो पहले, चलो इनको पहले सीधा करते हैं। ये देखो, वाह, ये तो रैबिट है। अरे ये तो एलिफेंट है, ये भी एलिफेंट। वाह, वेरी नाइस, ये बिल्कुल ठीक है। ये देखो हमारा फौजी आ गया। चलो फौजी, वेरी नाइस, गो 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 गो। वाह, वेरी नाइस। ये देखो फौजी जा रहा है। चलो इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा। और ये देखो, वाह, वेल डन फौजी, तुमने बहुत बढ़िया काम किया। तो चलो इसको बंद करना पड़ेगा और आगे चलो। ये देखो, अरे वाह, पक्षी। चलो इसको यहाँ पर बिठा देते हैं। ओह वाह, ये देखो इसके पीछे क्या है? वो देखो कुछ हिल रहा है। अरे वाह दोस्तों, ये तो एक, चलो इसको यहाँ पर बिठा देते हैं। ये देखो ये चल रही है। वेरी नाइस। चलो, ओए ये क्या? अरे ये तो बेबी है। हेलो बेबी। वाह, ये तो डक है। क्वाक क्वाक। चलो चलो चलो, ये देखो चिड़िया। चलो चलो, ये देखो केकड़ा। वाह, ओए वो देखो, वो क्या है? वो तो घोड़ा है। चलो इसको भी यहाँ पर रख देते हैं। अरे ऊपर क्या है? वो देखो पैंडा। अरे पैंडा पेड़ पर क्या कर रहा है? चलो चलो आगे चलो, आगे चलो। ओए ये देखो, उसका दोस्त एक और पैंडा। वाह, चलो इसको भी यहाँ पर रखा। ये देखो रूस्टर, कुक। ये क्या पेड़ पर कर रहे हैं? चलो इनको यहाँ पर बिठा देते हैं। और ये देखो, वाह, पैरेट। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चूंच मेरी। ओए ये देखो घूम रहा है। अरे पैरेट, पागल हो गए हो क्या? चलो चलो, ओए कार वाली गेम। वाह, चलो इसको आज खेलते हैं। ये देखो, ये कार यहाँ से होती ऐसे ऊपर जाएगी और यहाँ से होती आगे जाएगी। तो चलो आज इसको खेलते हैं। हेलीकॉप्टर के साथ यहाँ पर वापस आ जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये देखो हमारी बस आगे चली गई। इस हैंडल को घुमाएंगे और वो देखो ये काम कर रही है। वेरी नाइस। चलो फिर से हैंडल को घुमाते हैं और वो देखो, चलो इस हैंडल को घुमाएंगे। ये गाड़ी पहाड़ के ऊपर चली जाएगी। वो देखो जा रही है। वेरी नाइस। और ये देखो हेलीकॉप्टर के साथ जुड़ गई। चलो आगे चलते हैं। ये ब्रिज को नीचे गिराया और बस हमारी आगे चली गई। वाह, ये क्रेन को उठाना पड़ेगा। चलो 1 2 3 एंड गो। ये देखो, ओए ये क्या? अरे ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर तो गाय है। वाह, वेरी नाइस। ओए ये देखो, अरे कितने सारे टॉयज। और गाड़ियों के ऊपर देखो मेंढक बैठे हुए हैं। वो देखो डांसिंग हनी बी भी डांस कर रही है। वाह, ये देखो डायनासोर कार के ऊपर। ओए ये देखो, ये क्या? अरे ये तो फिश है दोस्तों। वाह, वेरी नाइस। ओए ओए, नो नो नो, अरे नीचे गिर गई। अरे क्या हो गया तुम्हें? चलो तुम यहाँ पर, नो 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 नो, अबे अबे फिर से नीचे गिर गई। चलो इसको नीचे ही चलाते हैं। चलो ये देखो, अरे ये तो फ्रॉग है। चलो इसको यहाँ पर ऐसे घुमा देते हैं और आगे चलो। वाह, ये तो बंदर है। और ये देखो कलाबाजी लगा रहा है। वाह, बंदर मामा कहाँ चले? चलो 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 आगे चलो। ये देखो टाइगर बस के ऊपर क्या कर रहा है? जेसीबी के ऊपर देखो क्या है? अरे ये देखो हेलीकॉप्टर के ऊपर तो स्पाइडरमैन है। तो चलो इसको यहाँ से उड़ाते हैं।
ओए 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 ओए, नो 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 नो, अबे ये तो क्रैश हो गया। चलो कोई बात नहीं, ये देखो इनकी रेस। ओए नो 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 नो, अबे ट्रेन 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 आ रही है, अबे टक्कर हो गई। अरे इनको हटाना पड़ेगा यहाँ से। तो चलो इनको यहाँ से हटाते हैं। और ये देखो ट्रेन फिर से चल पड़ी। वाह वेरी नाइस। चलो चलो, ये देखो डंपर के अंदर ऑटो रिक्शा, इसको रैंप पर छोड़ते हैं। और ये देखो सुपर कार, तो चलो इसको भी छोड़ते हैं। और 1 2 3 गो। नो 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 नो, फिर से ट्रेन के ऊपर आ गया। अबे अबे इसको हटाना पड़ेगा। वो देखो फिर से टक्कर हो गई। चलो इसको पीछे करते हैं। वो देखो ट्रेन जा रही है। वाह चलो, ओए मिंगू मैन, इसके पीछे क्या, वो तो एलिफेंट लग रहा है। तो चलो मिंगू मैन गंदे बच्चे, तुम साइड पर हो जाओ। और ये देखो गुड़िया रानी भी है। वाह वेरी नाइस। ये देखो साथ में टर्टल है और एलिफेंट है। ये देखो भाग रहा है। हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिला कर कहाँ चले। चलो चलो चलो, तुम हाथी राजा तुम यहाँ पर आ जाओ। ये देखो टर्टल है, इसको भी वो देखो जा रहा है। वाह चलो चलो चलो, ये देखियो, ये तो राजू है, ये तो गुड़िया रानी का बेबी है। तो चलो इसको यहाँ पर रखा। और वो देखो पीछे पक्षी भी है। यहाँ पर तो घोड़ों की लाइन है। और लाल रंग का घोड़े के ऊपर क्या है, स्पाइडरमैन। पीले रंग का घोड़े के ऊपर येलो मैन। ग्रीन घोड़े के ऊपर ग्रीन मैन। तो चलो इनको यहाँ से छोड़ेंगे। वो देखो सामने क्या है, ये तो एरोप्लेन है, इसको गिराना होगा। ये गिराता है ना, ये नहीं देखना पड़ेगा। ये देखो लाल रंग का घोड़ा। और वो देखो नो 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 नो, ये गिरा नहीं पाया। चलो पीले रंग का घोड़ा छोड़ते हैं। 1 2 3 एंड गो। नो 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 नो, चलो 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 इसको भी। वाओ बहुत बढ़िया। ये देखो वाओ डंपर ट्रक, इसके पीछे कितने रंगों के डंपर ट्रक हैं। वाओ अरे अरे ये किधर जा रहे हैं, देखो देखो कितने बढ़िया लग रहे हैं, है ना दोस्तों। ये लाइन में जा रहे हैं। चलो चलो इनके पीछे चलते हैं। ये देखो ये यहाँ पर चल रहे हैं। वाह वेरी नाइस। दोस्तों इनके पीछे पीछे चलते हैं। ये किधर जाएंगे, अरे वाह दोस्तों, ये देखो ये तो यहाँ पर जा रहे हैं। देखना पड़ेगा ये किस तरफ जाते हैं। अरे वाह ये किधर आ गए। अरे दोस्तों यहाँ पर तो कितने सारे एनिमल रेत के अंदर, लेकिन इनके पास तो जेसीबी नहीं है। ये देखो गाय है, काऊ है और स्वान है। वो देखो ट्रैक्टर ट्रॉली भी है, डॉग भी है। तो चलो ये देखो जेसीबी भी आ गया, नीले रंग का जेसीबी आ रहा है। चलो लगता है ये एनिमल को यहाँ से निकालेगा। तो चलो यहाँ से पहले रेत की खुदाई करते हैं और रेत को, डंपर को रेत के साथ भरते हैं।